प्रकृति की गोद में बसा हिमाचल स्वप्निल घाटियों, पन्ना घास के मैदानों, हरे भरे जंगलों, घने जंगलों, विशाल चीड़, विशाल नदियों, शक्तिशाली झीलों और बर्फ से ढके पहाड़ों से संपन्न है। अपनी निर्मल झीलें, ऊंचे पहाड़ और प्राचीन मंदिरों के लिए जाना जाता है। अपनी ऊंची ऊंची घाटियों और पहाड़ियों के साथ हिमाचल की प्राकृतिक खूबसूरती यहां आने वाले लोगों को शांति और सुकून प्रदान करती है। इसीलिए हिमाचल को देवभूमि भी कहा जाता है।